बाहुबली 1 और 2 दोनों इधर से रिलीज हुआ था है। तो देखो मेरा क्या ज्योति भी नहीं है, इसलिए कि इधर ज्योति के साथ लोग तो वॉकिंग नहीं कर सकते। पहली बार जो वो बाहुबली इस तरफ पर आ रहा था, बाहुबली इस साइड पर ऊपर आ रहा था, इस तरफ फिल्म मैंने पूरा नहीं देखा है, लेकिन बाहुबली इधर से नीचे गिर गया, इधर से बाहुबली फिर नीचे गिर गया। अच्छा जी, मैं मौजूद हुए एक ऐसे एरिया पर, एक ऐसी जगह पर जो आपने कभी भी बाहुबली वाली फ़िल्म देखा है तो बाहुबली का पहला फ़िल्म वो बाहुबली 1 जो है उसका जो पहला सीन था वहाँ पर, वो जगह आप लोगों ने खुद देखा है, वो जो आबशार की तरफ चढ़ रहा है उधर, ये वही जगह है। मैं वहाँ पर खड़ा हूँ, इधर से बाहुबली का पहला फ़िल्म इधर से रिलीज़ हुआ था, एक सीन उसने इधर से ही लिया था। दिखाता हूँ ना, ये वही जगह है, आप देख सकते हैं मैं उधर ही मौजूद हूँ उस जगह पर जो इधर से बाहुबली का फ़िल्म का एक सीन, एक क्लिक इधर से उसने लिया था। लेकिन आप मुझे बाहुबली जैसे व्यूज़ तो नहीं देते और उस तरह मुझे लाइक करते हैं, लेकिन मेरा मिशन भी ये है कि ये बाहुबली वाली जो जगह है मैंने दिखाया है आपको, और अभी आप लोगों का मर्ज़ी है, आपको आना है। मेरा क्या ज्योति भी नहीं है, अगर जब मैं इधर से फिसल गया तो हो सकता है मेरा ज़िंदगी का आखिरी वक्त ही होगा। ये वही जगह है, अभी आप लोगों का मर्ज़ी है, आपको आना है या नहीं आना है। ये है बुनीर एरिया, आसमानी मोड़, कड़ाकड़ वाटरफॉल। चलो समझ गए ना आप लोग, ये वही जगह है।